हेलो फ्रेंड, नमस्कार। स्वागत है आपका एक बार फिर से राठौर इंग्लिश क्लासेस में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है एक पोएम है जिसका नाम है ऑड टू अ नाइटिंगेल। ये पोएम फ्रेंड जॉन कीट्स एक महान पोएट हुए जिन्होंने इस पोएम को लिखा था जिसका नाम है ऑड टू अ नाइटिंगेल। तो आइए शुरुआत करते हैं इस पोएम की। फ्रेंड्स, ऑड टू अ नाइटिंगेल ये जो पोएम है इसको 1819 में लिखा गया था। ऑड एक ऐसी पोएम को कहा जाता है फ्रेंड जिसमें किसी एक पर्टिकुलर घटना, है ना, इवेंट, एन ऑब्जेक्ट और अ थिंग, इसे डिस्क्राइब किया जाता है। ऐसी कविताओं को कहते हैं ऑड। जॉन कीट्स ने कई ऑड लिखे हैं फ्रेंड जो वर्ल्ड फेमस है। उनमें से एक आज हम करने जा रहे हैं ऑड टू अ नाइटिंगेल। ये पोएम काफी लंबी है फ्रेंड, 80 लाइन्स की ये कविता है जिसमें 10 लाइन के स्टेंजा है, 8 स्टेंजा है जो 10 लाइन। टाइमिंग स्कीम फ्रेंड ए बी सी डी और सी डी, ये इसकी राइमिंग स्कीम। इस कविता की जो थीम है फ्रेंड डेथ एंड इमोर्टैलिटी, यानी मृत्यु और अमरता। कॉशियसनेस एंड आइसोलेशन, यानी चेतना और आइसोलेशन यानी होता है अलग थलग हो जाना, है ना, एक एकांत में चले जाना। तो ये इसकी थीम है ना, मृत्यु और अमरता, इमोर्टैलिटी। आइए फ्रेंड इस कविता की पंक्तियों को देखते हैं। तो माई हार्ट एक्स एंड ड्राउजी नमनेस पेंस, माई सेंस एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक और emptied some dull opiate to the dregs. 1 minute passed and Lethe wards had sunk. 'Tis not through envy of thy happy lot. अब इन लाइनों में फ्रेंड कवि जो कह रहा है, माई हार्ट एक्स, मेरे हृदय में पीड़ा है, एंड ड्राउजी नमनेस पेंस, और एक सुस्त सी जकड़न मेरी चेतना को, माई सेंस एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक, मेरे हृदय में पीड़ा है और एक सुस्त जकड़न जो है वो मेरी चेतना को ऐसे सुन्न कर रही है जैसे कि मैंने कोई हेमलॉक पी लिया हो। अब हेमलॉक क्या होता है फ्रेंड? तो ये हेमलॉक एक जहरीला पेड़ होता है। तो यहाँ जो कवि कह रहे हैं कि हेमलॉक पी लिया हो, इसका मतलब वो कहना चाहते हैं विष पी लिया हो, जहर पी लिया हो। और emptied some dull opiate to the dregs 1 minute past, या अभी 1 मिनट पहले ही कोई नशीला आर्क पी करके मैंने उसे बहा दिया। एंड लेथे वार्ड्स हैड संक, और लेथे फ्रेंड एक काल्पनिक नदी होती है जिसे विस्मृति की नदी कहा जाता है, यानी उसमें कोई जब नहा लेता है तो वो अपनी पिछले जीवन की सारी यादें भूल जाता है, यानी उसकी याददाश्त खो जाती है, एक तरह से ये कह सकते हैं। तो यहाँ पे कवि कह रहा है कि ऐसा लगता है कि मैंने कोई विष पी लिया हो, मेरे हृदय में पीड़ा और मेरी एक सुस्त जकड़न जो है वो मेरी चेतना को ऐसे सुन्न कर रही है जैसे मैंने कोई हेमलॉक पी लिया हो, यानी जहर पी लिया हो, या अभी 1 मिनट पहले ही कोई नशीला आर्क पी लिया हो और उससे बहा दिया हो नदी में। विस्मृति की नदी और लैथे जो है ना, विस्मृति की नदी लैथे में मैं डूब गया हूं। टिस नॉट थ्रू एनवे ऑफ थाई हैप्पी लॉट बट बीइंग टू हैप्पी इन थाइन हैप्पीनेस। टिस नॉट थ्रू एनवे ऑफ थाई हैप्पी लॉट, ये तुम्हारी खुशहाली से ईर्ष्या की वजह से नहीं है, बट बीइंग टू हैप्पी इन थाइन हैप्पीनेस, बल्कि तुम्हारी खुशी में अत्यधिक खुश होने के कारण है। तुम्हारी खुश में जो मैं अत्यधिक खुश हो रहा हूं, बहुत ज्यादा खुश हो रहा हूं, उसके कारण है। That thou light winged dryad of the trees in some melodious plot, कि तुम पेड़ों के पंखों वाली अप्सरा, ठीक है, ड्रायड जो है ये अप्सरा की बात कर रहे हैं। तुम पेड़ों के पंखों वाली अप्सरा किसी मधुर स्थान पर, है ना, सम मेलोडियस प्लॉट, किसी मधुर स्थान पर जहां बीच के हरे पेड़ और अनगिनत परछाइयां हैं, ऑफ बीच एंड ग्रीन एंड शैडोज नंबरलेस, जहां बीच में हरे भरे पेड़ हैं और अनगिनत परछाइयां हैं।
सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रॉटेड ईज, और वहां ग्रीष्म ऋतु के गीत जो है ये पूरी उन्मुक्तता और मधुर स्वर में तुम गा रहे हो। ओ फॉर ए ड्राफ्ट ऑफ विंटेज दैट हैथ बीन कूल्ड अ लॉन्ग एज इन द डीप डेल्व्ड अर्थ, टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन, डांस एंड प्रोवेंकल सॉन्ग एंड सब बर्ट मर्थ। अब इन लाइनों में फ्रेंड कवि कह रहे हैं कि ओ काश मुझे उस पुरानी शराब का एक घूंट मिल जाता। देखिए ड्राफ्ट ऑफ विंटेज, एक पुरानी, विंटेज यानी होता पुरानी शराब, काश कि मुझे एक पुरानी शराब का एक घूंट मिल जाता, जैसे युगों तक गहरी खोदी हुई धरती की गहराई में ठंडा किया गया हो। कूल्ड लॉन्ग एज इन द डीप डेल्व्ड अर्थ, जैसे युगों तक गहरी खोदी हुई धरती की गहराई में ठंडा किया गया। टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन, जिसमें फूलों की देवी फ्लोरा, देखिए फ्लोरा क्या है, फूलों की देवी, जिसमें फूलों की देवी फ्लोरा और देहाती हरियाली का स्वाद हो। देखिए सब कंट्री ग्रीन, देहाती हरियाली का स्वाद हो, जिसमें नृत्य और प्रोवेंकल सॉन्ग है ना, ये प्रोवेंकल गीत जो है, और धूप से झुलसी हुई खुशी रची बसी हो। डांस एंड प्रोवेंकल सॉन्ग एंड सब बर्ट मर्थ, जिसमें नृत्य हो, प्रोवेंकल गीत हो और धूप से झुलसी हुई खुशी जो है रची बसी हो। ओ फॉर ए बीकर फुल ऑफ द वार्म साउथ, फुल ऑफ द ट्रू एंड ब्लशफुल हिप्पोक्रेन, with bleeded bubbles winking at the brim and purple stand mouth। अब इन लाइनों का अर्थ है फ्रेंड कि ओ काश मुझे दक्षिण की गर्मी से भरा हुआ एक प्याला मिल जाता। ओ फॉर ए बीकर फुल ऑफ द वार्म साउथ, ओ काश कि मुझे एक दक्षिण की गर्मी से भरा हुआ एक प्याला मिल जाता, जो काव्य प्रेरणा के पवित्र झरने हिप्पोक्रीन, हिप्पोक्रीन क्या है, ये फुल ऑफ ट्रू द ब्लशफुल हिप्पोक्रेन, हिप्पोक्रेन जो है ये काव्य प्रेरणा का पवित्र झरना बोला जाता है फ्रेंड, हिप्पोक्रेन। तो यहाँ कवि कह रहा है कि काश कि मुझे दक्षिण की गर्मी से भरा हुआ एक प्याला मिल जाता, जो काव्य प्रेरणा के पवित्र झरने हिप्पोक्रीन के सच्चे और लाल जल से लबालब हो। विद बीडेड बबल्स विंकिंग एट द ब्रिम एंड पर्पल स्टैंड माउथ, है ना, जो काव्य प्रेरणा के पवित्र झरने हिप्पोक्रीन के सच्चे और लाल जल से लबालब हो। दैट आई माइट ड्रिंक एंड लीव द वर्ल्ड अनसीन एंड विद थी फेड अवे इनटू द फॉरेस्ट डिम। तो यहाँ कवि कह रहे हैं फ्रेंड कि जिसके किनारे मोतियों जैसे बुलबुले आंख मार रहे हो, जिसके किनारों पर मोतियों जैसे बुलबुले ऐसे आंख मार रहे हैं, जैसे ब्लिंक कर रहे हैं, देखिए आंख मार रहे हो, और मेरा मुंह उसके बैंगनी रंग से रंग गया हो, ताकि मैं उसे पी सकूं और इस दुनिया को जो है गुमनाम होकर के छोड़ दूं। एंड लीव द वर्ल्ड अनसीन, और मैं इस दुनिया को जो है गुमनाम होकर के छोड़ दूं, और तुम्हारे साथ उस धुंधले जंगल में ओझल हो जाऊं। एंड विथ थी फेड अवे इनटू द फॉरेस्ट डीम, और तुम्हारे साथ में उस धुंधले जंगल में ओझल हो जाऊं। फ्रेंड्स, इन लाइनों में कवि जो कहना चाहते हैं, ये अपनी जो मानसिक पीड़ा के दौर से वो गुजर रहे हैं, और ये चाहते हैं कि इस तरह की मदिरा या इस तरह का कोई नशा वो कर ले, ताकि वो अपने दर्द को, अपने दुख दर्द जो परेशानी है उनको भूल जाए, और इन चीजों से वो जो है एक तरह से पलायन करना चाहते हैं। मानसिक पीड़ा से बचने के लिए ये कवि क्या है, ये कोई भी एक नशा जैसे मदिरा है ना, शराब के माध्यम से प्रकृति और संगीत से जुड़ना चाहते हैं और इन कष्टों को भूल जाना चाहते हैं। आइए आगे देखते हैं फ्रेंड। फेड फार अवे डिसॉल्व एंड क्वाइट फॉरगेट what thou among the leaves hast never known, the weariness, the fever
and the frat, here where men sit and hear each other groan. पंक्तियों का अर्थ देखें फ्रेंड, तो दूर कहीं मैं ओझल हो जाऊं, फैड फार अवे, दूर कहीं मैं ओझल हो जाऊं, डिजॉल्व यानी विलीन हो जाऊं, एंड क्वाइट फॉरगेट, और पूरी तरह से भूल जाऊं वो सब जो तुमने पत्तों के बीच रहकर कभी नहीं जाना. वाट थाउ अमोंग द लीव्स हैस्ट नेवर नोन, वो जो तुमने पत्तियों के बीच में कभी नहीं जाना. द वियरीनेस, द फीवर एंड द फ्रेट, वो थकान, वो बेचैनी और वो घबराहट. हियर वेयर मैन सिट एंड हियर ईच अदर ग्रोन, यहां जहां इंसान बैठता है और एक दूसरे की आहों को सुनता है. वेयर पालसी सैक्स अ फ्यू सैड लास्ट ग्रे हेयर्स, वेयर यूथ ग्रोज पेल एंड स्पेक्टर थिन एंड डाइज, जहां कंपन, जैसे लकवा हो जाता है, इसको उन्होंने कंपन बोला है फ्रेंड, है ना, कुछ उदास अंतिम सफेद बालों को झकझोर देता है. वेयर पालसी सेक्स अ फ्यू सैड लास्ट ग्रे हेयर्स, है ना, जहां कंपन जो है, जो लकवा जैसी बीमारी हो जाती है, अवस्था हो जाती, कुछ उदास और अंतिम सफेद बालों को भी झकझोर देता है. जहां यौवन पीला और परछाई सा दुबला होकर मर जाता है. वेयर यूथ ग्रोज पेल, जहां यौवन पीला हो जाता है और परछाई सा दुबला, है ना, देखिए स्पेक्टर थिन, देखिए स्पेक्टर परछाई छाया को कहते हैं, वो परछाई सा दुबला होकर मर जाता है. एंड डाइज. वेयर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सोरो एंड लीडन आइड डिस्पेयर्स, जहां सोचना ही दुखों से भर जाना. बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सोरो, जहां सोचना ही दुखों से भर जाना. एंड लीडन आईज डिस्पेयर, और जहां भरी आंखों में निराशा है. वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आईज, वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आईज और न्यू लव पाइन एट देम बियॉन्ड टुमारो, जहां सौंदर्य अपनी चमकदार आंखें बरकरार नहीं रख सकता है. वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आईज, जहां सौंदर्य अपनी चमकदार आंखों को बरकरार नहीं रख सकता है. या नया प्रेम कल तक के लिए तरस नहीं सकता है, कल तक के लिए वो तरस नहीं सकता है, उनका इंतजार नहीं कर सकता. अवे अवे फॉर आई विल फ्लाई टू थी, नॉट चैरियटेड बाय बक्कस एंड हिज पार्ट्स. अब इन पंक्तियों का अर्थ देखें फ्रेंड, तो दूर और दूर, अवे अवे, है ना, दूर और दूर, क्योंकि मैं तुम्हारी ओर उड़ूंगा. आई विल फ्लाई टू थी. बैकस जो है ये फ्रेंड शराब के देवता कहे जाते हैं. नॉट चैरियटेड बाय बक्कस, है ना, बक्कस जो शराब के देवता है, उनके रथ पर नहीं, बल्कि कविता के अदृश्य पंखों पर. बट ऑन दी व्यूलेस विंग्स ऑफ पोइजी, दूर और दूर, क्योंकि मैं तुम्हारी ओर उड़ूंगा. शराब के देवता बक्कस के रथ पर नहीं, बल्कि कविता, देखिए पोइजी यानी होता कविता, कविता के अदृश्य पंखों पर. भले ही मेरा सुस्त मस्तिष्क मुझे रोके, दो द डल ब्रेन परप्लेक्सेड एंड रिटार्ड्स, भले ही मेरा जो शुष्क मस्तिष्क है वो मुझे रोक ले. ऑलरेडी विथ थी, मैं तुम्हारे साथ हूं. टेंडर इज द नाइट, रात कोमल है. एंड हैप्पी द क्वीन मून इज ऑन हर थ्रोन, चंद्रमा की जो रानी है अपने तारों भरे दरबार के साथ विराजमान. एंड हैप्पी द क्वीन मून इज ऑन हर थ्रोन, क्लस्टर्ड अराउंड बाय ऑल हर स्टारी फेज. क्वीन मून फ्रेंड चंद्र रानी जो है ये अपने तारों भरे दरबार के साथ विराजमान है. बट हियर देयर इज नो लाइट save what from heaven is with the breezes blown, through
verdurous glooms and winding mossy ways। लेकिन यहाँ नीचे सिर्फ हवा के साथ छनकर आती हुई हल्की सी रोशनी है, जो घने अंधेरों में भी रास्ता दिखाती। यहाँ फ्रेंड कवि जो है ये शराब के नशे की बजाय कविता के माध्यम से ये जो दुखद वास्तविकता है इससे पलायन की बात कर रहे हैं। किसी तरह से वो चाह रहे हैं कि ये जो दुख, मानसिक कष्ट के दौर से जो गुजर रहे हैं, इससे वो शराब से जैसे आदमी पी करके सब कुछ भूल जाता है, इसी तरह से वो चाह रहे हैं कि वो कविता के नशे में इस तरह से इन चीजों को भूल जाएं, जैसे कि कोई शराब पी लेता है और सारे दुख दर्द को भूल जाता है। यहाँ भी वही पलायनवाद की बात की जा रही है फ्रेंड, किसी तरह से चीजों से भाग जाना, वास्तविकता से दूर भागना। अब यहाँ मस्तिष्क की बाधा दिखाई गई है। देखिए कि मेरा मस्तिष्क, डल ब्रेन जो है मेरा रोकने की कोशिश करता है, यानी तार्किक दिमाग जो है ये कल्पना की दुनिया में जाने से रोकता है। अब यहाँ पे कवि जो है ये नाइटिंगेल से बात कर रहा है, जो बुलबुल के साथ अंधेरे जंगल में, नाइटिंगेल को हिंदी में कहें तो बुलबुल। अब ये नाइटिंगेल के साथ कवि क्या है, अंधेरे जंगल में जहाँ प्रकृति के बीच में ये जो हल्की सी रोशनी आती है पेड़ों की झाड़ियों के बीच में से, उसका वर्णन कर रहा है। I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hangs upon the walks. But in embalmed darkness guess each sweet, wherewith the seasonable month endows। अब इन पंक्तियों का अर्थ देखें तो फ्रेंड कि I cannot see what flowers are at my feet, मैं देख नहीं सकता हूं कि मेरे पैरों के पास कौन से फूल खिले। Nor what soft incense hangs upon the box, और ना मैं ये जान सकता हूं कि डालियों से ये कैसी कोमल सी खुशबू है ना, इंसेंस देखिए खुशबू, कौन सी महक बरस रही है। बट इन एम्बाल्म्ड डार्कनेस, लेकिन इस सुगंधित अंधेरे में मैं और उस हर मिठास का अनुमान लगाता हूं। गैस ईच स्वीट वेयर विद द सीजनेबल मंथ एंडाउस, लेकिन मैं हर उस मिठास का अनुमान लगाता हूं जिससे ये ऋतु जो है, ये महीना जो है इन घास के मैदानों, झाड़ियों और फलदार पेड़ों को सजाती है। Where with the seasonable month endows the grass, the thicket and the fruit tree wild. White hawthorn and the pastoral eglantine, fast fading violets covered up in leaves। यहाँ पे कवि जो कह रहा है फ्रेंड कि इस सुगंधित अंधेरे में मैं हर उस मिठास का अनुमान लगाता हूं। In embalmed darkness guess each sweet, wherewith the seasonable month endows the grass, the thicket and the fruit tree wild। और मैं सुगंधित अंधेरे में हर उस मिठास का अनुमान लगाता हूं जिससे ये जो ऋतु है, ये जो महीना है, इन घास के मैदानों, झाड़ियों और फलदार पेड़ों को सजाता है। यहाँ हैथॉर्न जो है ये नागफनी के जैसा एक पौधा होता है फ्रेंड, जिसमें कांटे होते हैं। तो यहाँ ये कह रहे हैं कि सफेद हैथॉर्न और चरवाहे की सजीली गुलाब, देखे एग्लेंटाइन, पेस्टोरल एग्लेंटाइन है ना, चरवाहे की, पेस्टोरल वो जगह होती है जहाँ बहुत बड़ी बड़ी घास उगती है, जहाँ जो है पशु जो है घास चरते हैं, उसको कहते हैं पेस्टोरल। तो चरवाहे की सजीली गुलाब एग्लेंटाइन, फास्ट फेडिंग वायलेट, जल्दी मुरझाने वाले, कवर्ड अप इन लीव्स, जल्दी मुरझाने वाले बैंगनी फूल जो पत्तियों के नीचे छुपे हैं। देखिए वायलेट्स यानी बैंगनी फूलों की बात कर रहे हैं। सफेद हैथॉर्न जो नागफनी है, और चरवाहे की सजीली गुलाब देखिए पेस्टोरल एग्लेंटाइन, और जल्दी मुरझाने वाले बैंगनी फूल फास्ट फेडिंग वायलेट्स कवर्ड इन लीव्स, जल्दी मुरझाने वाले बैंगनी फूल जो पत्तियों के नीचे छुपे हुए। एंड मिड माइज एल्डेस्ट चाइल्ड द कमिंग मस्क रोज फुल ऑफ ड्यूई वाइन, द मर्मरस हॉन्ट ऑफ फ्लाइज ऑन समर ईव्स। एंड मिड माइज एल्डेस्ट चाइल्ड, देखिए मई महीने का सबसे प्यारा बड़ा बच्चा जो है,
द कमिंग मस्क रोज, कस्तूरी गुलाब जो है, मस्क रोज यानी तो कस्तूरी गुलाब, फुल ऑफ ड्यूई वाइन, जो ओस से भरी हुई शराब से भरा हुआ है, जहां गर्मियों की शामों में मक्खियां बुनबुनाती हैं, मरमरस हॉन्ट ऑफ फ्लाइज ऑन समर ईव, जहां ग्रीष्म ऋतु की शाम को मक्खियां बिनबिनाती रहती। इन पंक्तियों में फ्रेंड जो कवि जॉन कीट्स है, वो अपनी आंखों का नहीं बल्कि अपने नाक के यानी सूंघने की जो कल्पना है उसका उपयोग कर रहे हैं। इसे सेंसरी इमेजरी कहा जाता है, जब नाक से सूंघ करके चीजों के बारे में बात की जाती है। प्राकृतिक सुंदरता का वर्णन कर रहे हैं, जैसे बसंत और गर्मी के जो फूल है, मस्क रोज, वायलेट्स, है ना, इनका वर्णन किया गया है। सुगंधित अंधकार, जैसे एम्बाल्म्ड डार्कनेस, ये अंधेरे को भी सुगंधित कह रहा है, एक नया तरीका है, अंधेरे को जो है सुगंधित अंधेरा कहा गया है, जो शांति और मृत्यु इन दोनों का संकेत दे रहा है। आइए फ्रेंड नेक्स्ट पंक्तियों को देखते हैं। डार्कलिंग आई लिसन एंड फॉर मैनी अ टाइम आई हैव बीन हाफ इन लव विद ईजफुल डेथ, called him soft names in many a mused rhyme, to take into the air my quiet breath। अब फ्रेंड इन पंक्तियों में कवि जो कह रहे हैं, इस अंधेरे में मैं तुम्हें सुनता हूं, डार्कलिंग आई लिसन, इस अंधेरे में मैं तुम्हें सुनता हूं, और न जाने कितनी बार, एंड फॉर मैनी अ टाइम, और न जाने कितनी बार मुझे सुखद मृत्यु से आधा अधूरा सा प्रेम हुआ है। आई हैव बीन फॉल इन लव विद ईजफुल डेथ, ठीक है ना, मुझे आई हैव बीन हाफ, देखिए हाफ, आधा अधूरा, और न जाने कितनी बार मुझे इस सुखद मृत्यु से, देखिए ईजफुल डेथ, इस सुखद मृत्यु से आधा अधूरा सा प्रेम हुआ है। मैंने अपनी कविताओं में इसे कई नामों से पुकारा, called them soft names in many a mused rhyme, और मैंने इन्हें अपनी कविताओं में कई मीठे नामों से पुकारा। टू टेक इनटू द एयर माय क्वाइट ब्रेथ, ताकि वह मेरी शांत सांसों को हवा में ले उड़े। नाउ मोर देन एवर सीम्स इट रिच टू डाई, टू सीज अपॉन द मिडनाइट विद नो पेन, while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy। अब पहले से कहीं अधिक मरना जो है वो कितना सुखद लग रहा है। यहां देखिए, नाउ मोर देन एवर सीम्स इट रिच टू डाई, अब पहले से कहीं अधिक मरना कितना सुखद लग रहा है। टू सीज अपॉन द मिडनाइट विद नो पेन, बिना किसी दर्द के आधी रात को खामोशी से ओझल हो जाना, जबकि तुम अपनी आत्मा को बाहर उड़ेल रहे हो। while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy, तुम अपनी आत्मा को बाहर उड़ेल रहे हो एक ऐसे परमानंद में। still wouldst thou sing and I have ears in vain, तुम अब भी गीत गाते रहोगे और मेरे कान सुन न सकेंगे। तुम्हारे इस ऊंचे गीत के लिए मैं बस एक मिट्टी का ढेर बन जाऊंगा। Still wouldst thou sing and I have ears in vain, तुम अब भी गीत गाते रहोगे और लेकिन मेरे कान ना सुन सकेंगे। तुम्हारे इस ऊंचे गीत के लिए टू थाई हाई रिक्वेम बिकम अ सॉर्ड, तुम्हारे इस ऊंचे गीत के लिए मैं बस एक मिट्टी का ढेर बन जाऊंगा। फ्रेंड्स, इन पंक्तियों में कवि ने जो ईजफुल डेथ, ये इसका जो वर्णन किया है, ये अपनी थकावट और दुखों के कारण ये मृत्यु को पाने की चाह बता रहे हैं। यहाँ पे कवि कह रहा है कि मृत्यु कोई ऐसी डरावनी चीज नहीं है, बल्कि एक सुकून देने वाली नींद की जैसी। अमर संगीत जो है ये इससे नश्वर इंसान की तुलना भी कवि कर रहा है। अब कवि यहाँ पे कह रहे हैं कि जब वो मर जाएगा और एक मिट्टी बन जाएगा ना, सॉर्ड, देखिए बिकम अ सॉर्ड, जब वो मिट्टी बन जाएगा तो भी वो ये नाइटिंगेल का जो गीत है जो दुनिया में गूंज रहा है, ये वो तो नहीं सुन सकेगा, लेकिन उसका जो एक गीत है
ये गूंजता रहेगा दुनिया में। नाइटिंगेल का जो गाने की यहाँ पे जो बात कर रहे हैं फ्रेंड, ये कवि के लिए इतना गहरा है कि उसे लगता है कि इस संगीत को सुनते हुए मर जाना ही एक सबसे अच्छा अंत होगा उसकी जिंदगी का। आइए आगे देखते हैं फ्रेंड। Thou wast not born for death, immortal bird. No hungry generations tread thee down. The voice I hear this passing night was heard in ancient days by emperor and clone. Perhaps the self same song that found a path through the sad heart of youth when sick for home. इन पंक्तियों का अर्थ देखें फ्रेंड, तो तुम मृत्यु के लिए पैदा नहीं हुए अमर पक्षी। Thou wast not born for death, immortal bird. ये नाइटिंगेल के बारे में कह रहा है। तुम मृत्यु के लिए पैदा नहीं हुए हे अमर पक्षी। नो हंग्री जनरेशंस ट्रीड थी डाउन। आने वाली जो भूखी पीढ़ियां है वो भी तुम्हें नहीं कुचल सकती। The voice I hear this passing night was heard. वह आवाज जो मैंने इस गुजरती हुई रात को मैंने सुनी, शायद प्राचीन समय में सम्राटों और मस्खरों ने भी सुनी होंगी। देखिए, एम्परर एंड क्लोन, क्लोन मस्खरा जो कहते हैं, जो हंसी मजाक करता है। तो वो आवाज जो मैंने रात के जो गुजरती हुई रात को मैंने सुनी, वो शायद प्राचीन समय में सम्राटों ने और क्लोन ने, जो मस्करे रहते हैं, विदूषक जो रहते हैं, उन्होंने भी सुनी होगी। Perhaps the self same song that found a path through the sad heart of youth when sick from home. शायद यही वह गीत था जिसने यूथ के दुखी हृदय को सुकून से भर दिया होगा। शायद यही वह गीत था जिसने यूथ के दुखी हृदय को सुकून से भर दिया होगा, है ना। द सैड हार्ट ऑफ यूथ व्हेन सिक फॉर होम। शायद यही वो गीत था जिसने यूथ के दुखी हृदय को सुकून से भर दिया हो। She stood in tears amid the alien corn. जब वह अपने घर की याद में रोते हुए पराए खेतों में खड़ी थी। The same that oft times hath charmed magic casements opening on the foam of perilous seas in fairy lands forlorn. शायद यही वह गीत था जिसने यूथ के दुखी हृदय को सुकून से भर दिया होगा, जब वह अपने घर की याद में रोते हुए पराए खेतों में, दूसरों के खेतों में खड़ी थी। The same that oft times hath charmed magic casements opening on the foam. वही गीत जो अक्सर परियों की डरावनी भूमि में, त्यागे हुए खतरनाक समुद्र की लहरों में, चार्म मैजिक कैसमेंट्स, है ना, त्यागे हुए खतरनाक समुद्र की लहरों के किनारे, ओपनिंग ऑन द फॉर्म ऑफ पेरिलस सीज इन फेयरी लैंड्स फॉरलॉर्न, जादुई खिड़कियों को मंत्रमुग्ध कर देता था। यहाँ पे कवि जो है फ्रेंड, ये जो नाइटिंगेल पक्षी है, इससे कह रहा है कि तुम अमर पक्षी और तुम मृत्यु के लिए पैदा नहीं हुए। आने वाली जो भूखी पीढ़ियां है वो भी तुम्हें कुचल नहीं सकते। और वो आवाज जो मैं इस गुजरती रात को सुन रहा हूं, वो आवाज तो पुराने प्राचीन समय में जो सम्राट रहे होंगे और उनके जो विदूषक रहे होंगे, उन्होंने भी इन आवाजों को सुना होगा। और शायद यही वो गीत था जिसने यूथ के दुखी हृदय को सुकून दिया होगा, जब वो अपने घर की याद में दूसरों के खेतों में खड़ी थी। वही गीत जो अक्सर परियों की डरावनी भूमि में, त्यागे हुए खतरनाक समुद्र की लहरों के किनारे, जादुई खिड़कियों को जो मंत्रमुग्ध कर देता था। Forlorn the very word is like a bell to toll me back from thee to my soul self. Adieu, the fancy cannot cheat so well as she is famed to do deceiving elf. अब इन पंक्तियों का अर्थ देखें तो फ्रेंड, फॉरलॉर्न का मतलब होता है एकाकी, अकेला रहने वाला। तो एकाकी ये जो शब्द है, ये घंटी की तरह, द वेरी वर्ड इज लाइक अ बेल। एकाकी जो ये शब्द है, ये घंटी की तरह, जो मुझे तुमसे खींचकर वापस मेरे अकेलेपन में लेकर के आ जाता है।
टू टॉल मी बैक फ्रॉम थी टू माई सोल सेल्फ। एकाकी ये जो शब्द है ये घंटी की तरह जो मुझे तुमसे खींचकर वापस मेरे अकेलेपन में ले आता है। एडीयू, एडीयू यानी होता है अलविदा। द फैंसी, देखिए फैंसी यानी होता है कल्पना। अलविदा, कल्पना जो है अब और धोखा नहीं दे सकती। कैन नॉट चीट सो वेल, जैसा कि वह मशहूर है। एज शी इज फेम्ड टू डू, जैसे कि वो मशहूर है कि वह इतनी अच्छी मायावी नहीं है ना। डिसीविंग एल्फ, उतनी अच्छी मायावी नहीं है। एडीयू, एडीयू थाई प्लेंटिव एंथेम फेड्स पास्ट द नियर मिडोज ओवर द स्टिल स्ट्रीम। अलविदा, अलविदा, तुम्हारा यह दुखद संगीत अब धुंधला होता जा रहा है। अलविदा, अलविदा, द थाई प्लेंटिव एंथेम फेड, तुम्हारा यह जो दुखद संगीत है ये अब धुंधला होता जा रहा है। पास्ट द नियर मिडोज ओवर द स्टिल स्ट्रीम अप द हिल साइड एंड नाउ टिस बरीड डीप। तुम्हारा ये जो धुंधला, ये दुखद संगीत है ये धुंधला होता जा रहा है मैदानों से पार, शांत झरनों के ऊपर और पहाड़ी के उस पार। देखिए पास्ट द नियर मेडाउज ओवर द स्टिल स्ट्रीम, ठीक है ना। मैदानों से पार, शांत झरनों के ऊपर, अप द हिल साइड, पहाड़ों के उस पार, और अब ये पास की घाटी के पेड़ों में दफन हो गया है। नाउ टिस बरीड डीप इन द नेक्स्ट वैली ग्लैड्स, और अब ये पास की जो घाटी है इसके पेड़ों के नीचे दफन हो गया। वाज इट अ विजन और अ वेकिंग ड्रीम, क्या ये एक सपना था या जागती हुई दृष्टि थी। फ्लैड इज दैट म्यूजिक, डू आई वेक और स्लीप, क्या ये एक सपना था या जागती हुई दृष्टि थी। वो संगीत जो चला गया, अब मैं महसूस कर रहा हूं कि क्या मैं जाग रहा हूं या मैं सो रहा हूं। फ्रेंड्स, इन पंक्तियों में जो है कीट्स अपने अतीत से जुड़ाव को बता रहे हैं और वो पूछ रहे हैं कि क्या ये वही संगीत है जो सदियों से इतिहास और पौराणिक कथाओं में जैसे र्यूथ के पात्रों के बारे में कहा गया, तो उनके बारे में ये सदियों से जो ये संगीत है ये वो चला आ रहा है। अब यहाँ फॉरलॉन जो वर्ड है ये फ्रेंड, ये शब्द कवि को याद दिलाता है कि असल में वो एक दुखी इंसान है और कल्पना की दुनिया जो है ये कोई स्थायी चीज नहीं है। कविता जो है इस चीज के साथ खत्म हो जाती है कि कवि इस उलझन में कि वो जो महसूस कर रहा था वो एक वास्तविकता थी या एक खूबसूरत सपना ही खाली था। फ्रेंड्स, इस कविता में जो कवि है वो एक जंगल में जा रहा होता है और वहां पर वो नाइटिंगेल का मधुर संगीत सुनता है और उसके बाद वो जो है गहरे विचारों में डूब जाता है। अब इसमें क्या क्या चीजें दर्शाई गई हैं, तो दुख और सुन्नता। कविता की शुरुआत में जो कवि है ये बहुत ज्यादा उदास है और उसे अपने दिल में एक अजीब सी डमनेस, सुन्नता महसूस होती है। उसे ऐसा लगता है जैसे कि उसने हेमलॉक यानी कि जहर पी लिया हो ऐसा, और उसे ये महसूस होता है कि ये दर्द जो है किसी ईर्ष्या की वजह से नहीं है, बल्कि जो पक्षी अत्यधिक खुशी महसूस कर रहा है उसी खुशी को वो भी महसूस कर रहा है। इस कविता में आप देखेंगे फ्रेंड कि पलायन की इच्छा को दर्शाया कवि ने। कवि इस दुखी दुनिया से दूर भागना चाहता है और वो इसके लिए शराब का सहारा लेने की भी सोचता है, लेकिन फिर वो कहता है कि नहीं, कविता के जो अदृश्य पंख है उनके माध्यम से वो कल्पना की दुनिया में पक्षी के पास पहुंचने का निर्णय लेता है। इस कविता में फ्रेंड दुनिया की जो कड़वी सच्चाई है उसे भी कवि ने वर्णन किया है और ये बताया कि लोग बूढ़े होते हैं और बीमारियां हो जाती हैं, जैसे कि टीवी हो गया था उनको, तो ये बीमारियां जो है उन्हें घेर लेती हैं और जहां खुशियां जो है बहुत कम समय के लिए होती है। वो नाइटिंगेल को भाग्यशाली मानता है क्योंकि उसे इन मानवीय दुखों का ज्ञान नहीं। वो ये कहता है कि जो दुख मनुष्य झेलता है उन दुखों से वो नाइटिंगेल अनजान है। यहाँ आप देखेंगे फ्रेंड तो कवि जो है ये मृत्यु के साथ संवाद भी कर रहा है। ये अंधेरे जंगल में पक्षी का गाना सुनते हुए महसूस करता है कि मृत्यु बहुत शांतिपूर्ण भी हो सकती है।
और उसे लगता है कि इस मधुर संगीत को सुनते हुए ये मर जाना जो है ये सबसे ज्यादा सुखद अनुभव होगा। इस कविता में फ्रेंड जो नाइटिंगेल है इसकी इमॉर्टैलिटी को भी कवि ने बोला है। कवि नाइटिंगेल से कहता है कि तुम तो एक अमर पक्षी हो, तुम कभी नहीं मर सकते हो, क्योंकि तुम्हारा जो गीत है वो सदियों से ऐसे ही चला आ रहा, और प्राचीन काल के जो सम्राट थे उन्होंने भी तुम्हारे गीत को सुना होगा। बाइबल का एक पात्र है फ्रेंड रूथ, इसका भी यहाँ पे वर्णन किया गया, जो खेतों में काम करते हुए जब वो इस गीतों को सुनती होगी तो वो भी किस तरह से सुख अनुभव महसूस करती होगी। कल्पना का अंत कैसे दिखाया, देखिए जब पक्षी उड़ जाता है तो उसकी आवाज धीमी धीमी होने लगती है, धीमी धीमे सुनाई देता है उसका जो गीत है। कवि अपने जो वास्तविकता में यहाँ पे लौट आता है और अंत में उसमें कवि को ये असमंजस होता है, इस वो दुविधा में कि वो जो सुन रहा था, जो वो महसूस कर रहा था, वो क्या वो एक सपना था या हकीकत थी, वास्तविकता थी। यहाँ पे इस कविता में की थीम्स, प्रमुख विषय की जो बात करें फ्रेंड, तो नश्वरता बनाम अमरता, यानी मॉर्टेलिटी वेज इमॉर्टेलिटी। मनुष्य तो मर जाता है लेकिन जो प्रकृति की सुंदरता है ये कभी नहीं मरती और ये पीढ़ी दर पीढ़ी वैसी ही बनी रहती। दूसरी जो बात की गई कल्पना और हकीकत की, कविता ये दिखाती है कि कला और कल्पना जो है ये हमें थोड़े समय के लिए तो दुख से दूर ले जा सकती, लेकिन अंततः हमें वास्तविकता का सामना करना ही पड़ता है और उन दुखों को हमको सहन करना ही पड़ता है। तो फ्रेंड ये जो ऑड टू ए नाइटिंगेल बाय जॉन कीट्स, ये कविता हमारी यहाँ पे समाप्त होती है। इसको पूरी तरह से मैंने आपको हिंदी में समझाने की कोशिश की है। इसकी पूरी थीम, इसके पीछे का जो रहस्य, जिस चीज के बारे में कवि बताना चाहते हैं उसे हमने हिंदी में भी थोड़ा सा समझने की कोशिश की है। आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। थैंक यू वेरी मच। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब एंड टेल योर फ्रेंड्स आल्सो who are preparing for these kinds of exams। अगले वीडियो में जल्दी ही मिलते हैं फ्रेंड। थैंक यू।